सोमर जी आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए सोमर जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। खैरियत नहीं पूछती मगर खबर रखती है, कि हालचाल नहीं पूछती मगर खबर रखती है। सोमर जी मैंने सुना है कि वो हम पर नज़र रखती है। फितरत तो उसकी धोखा देने की है, कि फितरत तो उसकी धोखा देने की है, मगर मेरी हर सांस का हिसाब रखती है।